तो गाइस ये हमारा आसनसोल रेलवे स्टेशन और यहाँ पे 3 नंबर प्लेटफॉर्म पर मालगाड़ी खड़ी है और यह है 1 नंबर प्लेटफॉर्म और 2 नंबर प्लेटफॉर्म जो आपको 2 ट्रेन दिख रही है वो। और यहाँ पे यह इधर से आने का जयपुर से ले रहती है और जाने वाली ट्रेन इधर से आती है 3 नंबर प्लेटफॉर्म से और 1 नंबर प्लेटफॉर्म से इधर से जाती है। और यहाँ पे शटल पैसेंजर गाड़ियाँ आने का इंतज़ार कर रहे हैं व्यक्ति फुलेरा से कनकपुरा जाने के लिए। और यहाँ पे आसनसोल जो मेल स्टेशन पे हर ट्रेन रखती है।